दोस्तों कैसे हो आप? आइए आज मैं तुम्हें दिखाता हूँ पंखा किस तरह, उस पंखे का प्रॉब्लम क्या है। देखो इसमें आवाज़ आ रही है, देखो पंखे में कैसी आवाज़ आ रही है। अब इसका प्रॉब्लम क्या है ये अब देखेंगे। सुने आपने, अब इसे हम बनाएंगे पंखा। अब सबसे पहले इसे देखो, मेन बंद करने का बताया था आपको मैंने। मेन बंद करके ऊपर से वायर निकाल के पंखा निकाल देने का। देखिए अब पंखे में आवाज़ आ रही है, तो अब इसे हम खोलेंगे। खोलने के पहले आप जब भी खोलना है तो पहले सबसे पहले मेन बंद कर देने का, जो मीटर के पास आता है वो बंद करने के बाद फिर पेंचिस तो सबके घरों में रहती है, या हमने यहाँ पे जोड़ा हुआ है। आप टेस्टर से यहाँ से 2 वायर निकाल देने का। देखिए ये तो अब हम इसको खोलेंगे पंखा। निकालेंगे आपका पंखा। अब चलो इसको ट्राई करेंगे। तो देखो ये नट करेंगे। इसे एक साइड में रखते हैं। पंखे में है प्रॉब्लम क्या वो देखना है, किस चीज़ के वजह से आवाज़ आ रही पंखे में। बस पहले इसके पंखे के पत्ते निकाल के एक साइड में रखना है। पंखे के पत्ते। दूसरी बात, आपके पास मोबाइल रहता है, मोबाइल से पहले इसके फ़ोटो खींच लेने का कि कौन से वायर किस में जुड़े हैं, कैपेसिटर के कौन से वायर किससे लगे हुए हैं, ये सब खींच लेने का। बाद में फिर टेस्टर से वायर खोल देने का। ये हो गया मेन। ये होता है ऊपर में, ये आता है बीच में, और ये होता है नीचे। इस तरह से फ़ोटो खींच लेने का। और इसके बाद हम इसे यहाँ से खोल देंगे। इसके बाद 1 2 3 नट करेंगे। फिर इसमें ये डाल देने का, एक पानी इधर फंसा देंगे। प्यार से धीरे धीरे ऐसा करना। इसको हम वायर निकालेंगे बाहर। वायर निकालने के लिए हमें इस तरह से
नहीं आ रहा। हम क्या करेंगे कि ये डब्बी आती है उसका वायर इसमें ऐसा फंसा है। इसके साथ हम एक एक वायर खींचेंगे। ये दो बारीकी से खींचना पड़ता है। प्यार से ऐसा एक हाथ से खींचने का, दूसरे हाथ से ऐसा डालते रहने का। ऐसा धीरे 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 ये हो गए, दो वायर निकल गए। फिर हम डालेंगे और फिर निकालेंगे वो दो वायर। कर दो ये देखो, ये चारों वायर निकल गए। अब इसको हम निकालेंगे बाहर। कभी कभी पंखे बड़े सताते हैं तो ये निकल गया पंखा। ये देखिए किस तरह से है, ये पूरा खराब हो चुका है। ये देखो नीचे भी आवाज़ सुनिए, नीचे का भी हो गया खराब। अब इसको हम बड़े प्यार से ठोकेंगे। बेरिंग आवाज़ कर रहा है, अब नीचे का बेरिंग निकालने तो ऐसा पकड़ के प्यार से ऐसा धीरे धीरे ऐसा ठोकने का, निकल जाता है। ये देखिए, देखिए कितना जाम है, हाथ से घूम नहीं रहा है। यानी प्रॉब्लम है इसका बेरिंग का, जो आवाज़ आ रही है। इस तरह से हम अपना पंखे का प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, अब आगे क्या है वो तो आपको खुद पता ही है। शेयर कीजिए, बेल बटन को दबाइए, सब्सक्राइब कीजिए और हमें आगे बढ़ने का मौका दीजिए।